मैं कहीं गई थी बाहर और जब बाहर से आई तो इतनी गर्मी लग रही थी कि सोच रही थी क्या खाना बनाऊं जो झटपट से बन भी जाए और टेस्टी भी हो। तो बहुत सोचने के बाद सारा डब्बा चेक कर रही थी क्या बनाऊं क्या बनाऊं क्या बनाऊं। फिर फाइनली डिसाइड की मैं कि चलो मसूर की दाल बना ली जाए, क्योंकि ये जो मसूर की दाल है ना, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है अगर आप इसे अच्छे से बनाते हो तो। फिर देखो कैसे सब लोग बड़े मज़े से खाएंगे। तो करना क्या है, बस यहाँ पे 1 कटोरी मैं ली हूँ मसूर की दाल और इसको धो के अच्छे से फिर कुकर में हल्दी और नमक और कुछ भी नहीं डालना है और पानी डाल के इसको 3 सीटी लगा देना है, बस इतना ही करना है। तो यहाँ दाल को मैं चढ़ा देती हूँ सीटी लगने। और इसके बाद इधर मैं चढ़ाई हूँ कढ़ाई और कढ़ाई में डाली हूँ सरसों का तेल। फिर इसमें डालेंगे 1 चम्मच जीरा और थोड़ा सा हींग डालेंगे। और इसके बाद चॉपर में मैं प्याज लहसुन अदरक और हरी मिर्च को बारीक चॉप कर ली, वो इसमें डाल देंगे। और दाल को भी मैं 3 सीटी लगा ली हूँ और इसके बाद उसे रख दी हूँ ठंडा होने के लिए। और फिर ये जो प्याज लहसुन अदरक हरी मिर्च है इसे अच्छे से बिल्कुल लाल करके भून लेंगे बिल्कुल अच्छे से। और ये जो साबुत मसूर की दाल है ना, अगर आप इस तरह से बनाओगे ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसका जो फ्लेवर है ना वो आपको छोले जैसा फ्लेवर आएगा, अगर आप तरीका जो है ना ये बनाने का तरीका देख लो। मैं तो अक्सर इसी तरह से बनाती हूँ और ये बहुत जल्दी बन भी जाती है। इसके बाद मैं 2 टमाटर को भी चॉपर में चॉप्ड कर ली हूँ। फिर थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि मुझे इसमें डालना है मसाला। तो यहाँ दी हूँ मैं धनिया जीरा का पाउडर 1 चम्मच और आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा हल्दी, क्योंकि हल्दी तो मैं दाल में भी डाली थी सीटी लगाने टाइम, हल्दी और नमक, इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी दी हूँ। और अब इसे थोड़ी देर भूनना है, बाकी नमक वगैरह नहीं दूंगी क्योंकि दाल में हल्दी और नमक डाल के मैं सीटी लगाई थी। और अब इसे मैं थोड़ा सा तेज़पत्ता डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इसे अच्छे से भूनना है जब तक टमाटर सारा अच्छे से गल नहीं जाता और मसाला बिल्कुल अच्छे से भून नहीं जाता, तब तक हमें इसे अच्छे से भूनना है। और बहुत ही झटपट से ये दाल बन जाती है। और इधर मैं आपको दाल दिखाती हूँ, मैं सीटी लगाई 3 सीटी लगा के तुरंत सीटी को खोल दी हूँ ताकि दाल गले नहीं। तो ये देखिए मेरी दाल भी सीटी लग चुकी है और ये मसाला भी लगभग मेरा भुन चुका है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ 1 कटोरी मखान। ये जो मखाना होता है ना, ये इसमें डालने से बहुत टेस्टी दाल बनती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल का मैं आपको दाल बता रही हूँ। यही दाल अगर आप रेस्टोरेंट में खाते हो ना तो काफ़ी महंगी मिलती है। और फिर इस सारे मसाले को कुकर में डाल देंगे, जो दाल सीटी लगाई थी उसी में सारे मसाले अच्छे से डाल देंगे। बस सारे मसाले को डालने के बाद करना कुछ भी नहीं है, अच्छे से इसे मिक्स कर देना है, अच्छे से इसे चला देना है। और इसके बाद वापस से 2 सीटी लगा देना है, मतलब टोटल 5 सीटी लगाना। पहले मैं लगाई थी इसमें 3 सीटी और अब मसाला डालने के बाद फिर से मैं लगाऊंगी इसमें 2 सीटी और दाल बन के हो जाएगी झटपट से रेडी। और आपको गर्मियों में इस तरह से खाना बना लो ना तो मज़ेदार सा खाना लगता है खाने में। फिर यहाँ कढ़ाई में मैं डाली हूँ घी और 1 चम्मच भर के जीरा और ये थोड़ा खड़ा गरम मसाला, लौंग, दालचीनी, छोटी इलायची और 1 गिलास इसमें डाल रही हूँ मैं पानी, क्योंकि जितना चावल डालना है उतना ही पानी डालना है। और फिर थोड़ा सा बिल्कुल नमक और थोड़ा सा चीनी, इससे जो है ना जीरा राइस की फ्लेवर बिल्कुल बैलेंस रहती है। फिर तेज़पत्ता को अच्छे से तोड़ के इसमें डाल देंगे और पानी को अच्छे से उबलने देंगे। जब पानी उबलने लगेगा तो यहाँ मैं ली हूँ 2 कटोरी चावल और 4 कटोरी में डाली उसमें पानी। तो जिस कटोरी से जिस भी मेज़रमेंट से आप चावल लोगे उसका डबल बस पानी लेना है, तो बिल्कुल परफेक्ट जीरा राइस आपका बनेगा, बिल्कुल खिला खिला। और फिर गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे करके ढक के छोड़ देना है। फिर थोड़ी देर के बाद 5 मिनट के बाद एक बार फिर से इसे चला देंगे, क्योंकि ये जो जीरा और जो मसाले होते हैं ना साबुत गरम मसाले, वो जाके साइड में इकट्ठा हो जाते हैं, इसलिए एक बार इसे फिर से चला देना है। जब ये 50% कुक हो जाता है इसके बाद और फिर फैला को अच्छे से, फिर से इसे मैं 5 मिनट के लिए ढक के छोड़ दूँगी। तो देखा, गर्मियों में घंटों किचन में खड़े रहने की भी ज़रूरत नहीं है और टेस्टी सा खाना झटपट से बन जाता है। और ये देखिए अब मेरी जीरा राइस हो गई रेडी और बिल्कुल खिली खिली जीरा राइस बनी और साथ में डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया
और इधर आपको मैं अपनी दाल दिखाती हूँ। दाल भी मेरी बन के हो गई है रेडी। बहुत टेस्टी दाल बनी है। ये देखिए मखाना कितना अच्छा लग रहा है ना। और इसमें भी डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। और मज़ेदार सी थाली बनके हो गई रेडी। बहुत ही झटपट से गर्मियों में अगर आप इस तरह से खाना बना के खाते हो ना तो इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये हेल्दी भी काफ़ी है क्योंकि दाल खाना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। और चलिए अब लगाते एक मज़ेदार सी प्लेटिंग करते हैं। तो यहाँ मैं एक प्लेट में सबसे पहले जीरा राइस निकाल दी हूँ। और इसके बाद दूसरे साइड में डालेंगे दाल। और दाल डाल के इसके बाद साथ में डाल देंगे सैलेड। और मज़ेदार सी थाली हो गई समर सीजन की रेडी। तो ये गर्मियों में इस तरह से थाली बना के खाइए। मज़ेदार सी जीरा राइस, मसूर की दाल और साथ में प्याज का सलाद। तो खाने का हो जाता है टेस्ट डबल। तो चलिए अगर मेरी वीडियो आप लोग को ज़रा सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर कर दें। मैं मिलती हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। बनाइए गर्मियों में इस तरह से मज़ेदार सी थाली और खाइए और खुश रहिए। टेक केयर, बाय बाय।